जय भोलेनाथ दोस्तों, स्वागत है आपका अपने भाई विनय पारसा के एक नए व्लॉग में। आई होप, मैं आशा करता हूं कि आप लोग सब लोग ठीक होंगे। आज चलते हैं। आज तारीख है 7 सितंबर 2025 और ये व्लॉग स्टार्ट हो रहा है 11 बजे। और हम जा रहे हैं दिल्ली एनसीआर की एक नई डेस्टिनेशन पे, बहुत ही खूबसूरत है, जिसे परसोन मंदिर कहते हैं। तो देखते हैं और उस मंदिर की क्या क्या जानकारी है और क्या क्या वहाँ पे सुविधाएं हैं और क्या क्या वहाँ पे फैसिलिटीज़ हैं, कितना वो सुंदर है, आज उसे एक्सप्लोर करेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और वीडियो में एंड तक बने रहना। जय बोले। दोस्तों, हम पहुंच गए हैं फरीदाबाद के परसोन मंदिर, जो फरीदाबाद गांव में पड़ता है। और आज मेरे साथ हमारे बड़े भाई विक्रांत महादेव की भी पूरी फैमिली है। उनकी वाइफ, दोनों बच्चे, मेरी वाइफ, दोनों बच्चे, हम सब मिलके यहाँ घूमने आए हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ परसोन मंदिर। यहाँ एंट्री गेट पे पानी की मशीन, ये छोटी सी दुकान और ये मंदिर है। और यहाँ पे ये लिखा हुआ है परसोन फरीदाबाद में। और लोकेशन देखो कितनी प्यारी है। ये तो सर, हाँ, लोकेशन देखो दोस्तों, डेस्टिनेशन कितनी खूबसूरत है। बहुत पब्लिक है यहाँ पे, बिल्कुल पहाड़ों वाला व्यू है। और ये जगह भी पहाड़ों जैसी ही है और कितनी प्यारी लग रही है। बिल्कुल ग्रीन एरिया है, काफ़ी खूबसूरत। यहाँ पे गायें हैं, हरियाली है। और यहाँ पे हिडन वाटरफॉल भी है, जिसके लिए अब अभी हम नीचे जाएंगे। और बड़ा खूबसूरत प्लेस है ये। चलो आज और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या खूबसूरत है और क्या क्या और अच्छे नज़ारे हैं यहाँ पे, देखते हैं। और ये हमारे भाई विक्रांत महादेव का बेटा, इनका नाम तुषार है, जय बोले की। और काफ़ी कुछ यहाँ पे कुछ नया देखने को मिलेगा, जो हम भी देखेंगे, जो हमने नहीं देखा। हम भी खुद पहली बार आए हैं। तो देख, हमारे बड़े भाई विक्रांत महादेव, ये हमारी भाभी जी, और ये रही हमारी बड़ी बेटी पूर्णिमा। और इन दो शैतानों को तो आप जानते ही हो। ये भी रही हमारी वाइफ। क्या हुआ बेटा? दो दी मम्मी, यहाँ पे लिखा है साधु जी सीताराम राधे श्याम। यहाँ से सीढ़ियों से उतर के नीचे जाना है। अब नीचे कितनी दूर जाना है, लेकिन डेस्टिनेशन बहुत खूबसूरत है। सारी हरियाली, ग्रीन पहाड़ी एरिया। ये बेचारी हमारी बच्ची, इसकी इंजॉयमेंट शुरू हुई नहीं, इसकी चप्पल पहले टूट गई। सब गुड़गोबर हो गया। ये जया बम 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 जा रहे हैं, बम बम बोले बाबा के पास जा रहे हैं, बम बम। हाँ, सीढ़ियाँ, जितना अभी उतरने में मज़ा आ रहा है भाई, वापसी में उतना ही चढ़ने में बड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। आसपास का व्यू देखो दोस्तों, कितना ग्रीन, कितना हरा भरा। ऐसा लग रहा है हम उत्तराखंड के पहाड़ों में आए हुए। तो हमें भी अभी इस जगह के बारे में कुछ दिनों पहले ही पता चला है। अब देखते हैं यहाँ पे
क्या क्या जानकारी मिलती है और हम आपको क्या क्या जानकारी दे पाते हैं। परसोन मंदिर अभी बता रहे हैं कि यहाँ पे 12 बजे मंदिर के दर्शन बंद हो जाते हैं। अब कल सुबह खुलेंगे तो हम दर्शन नहीं कर पाएंगे दोस्तों। आपको मैं मंदिर दिखा देता हूँ। ये मंदिर काफ़ी अच्छा मंदिर है, बड़ी शांति है यहाँ पे। ये देखो अभी मंदिर बंद हो गया, अब कल खुलेगा। शायद हमारे नसीब में दर्शन करने नहीं थे। पर ये देखो यहाँ पे वाटरफॉल देखो, ये देखो वाटरफॉल कितना अच्छा लग रहा है। मंदिर के कपाट तो बंद हो गए, दर्शन हम नहीं कर पाएंगे। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम कभी जल्दी आएंगे तो यहाँ दर्शन ज़रूर करेंगे। हम भी पहली बार आए हैं तो यहाँ की ज़्यादा जानकारी नहीं थी हमारे को, तो इसलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम कभी फैमिली को लेके आएंगे तो थोड़ा जल्दी आएंगे ताकि हम यहाँ दर्शन कर पाएँ। अब इस लोकेशन की सबसे पहले एडवेंचर चीज़ हमें यहाँ से ये वाटर क्रॉसिंग करनी है। अब ये वाटर क्रॉसिंग कूद के करनी पड़ेगी या आराम से हो जाएगी, ये देखना पड़ेगा। अरे भाई देखो पानी, वाओ, ये कूद गए, हमने वाटर क्रॉसिंग कर ली। गुड्डा बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि हम उत्तराखंड के पहाड़ों में हैं। कितना अच्छा लग रहा है। क्या कह रहा तुषार? दोनों खुश हो रहा है, कह रहा पानी नहाने वाली जगह है। हाँ भाई, पानी का बड़ा शौकीन है वो। और ये देखो कुछ भाई लोग यहाँ पे वाटरफॉल के मज़े ले रहे हैं, इंजॉयमेंट कर रहे हैं गर्मी में। ये देखो सब जंप पे जंप किए जा रहे हैं। ये देखो, ये क्या हुआ भाई, क्या पता लगा यहाँ के बारे में? संडे की छुट्टी होती है भाई यहाँ पर, संडे बस इतना ही है क्या आगे भी है? ना ऊपर भी। ऊपर अब ऊपर कहाँ से जाएंगे? तब यहाँ पे ये मंदिर प्रसिद्ध हुआ था और इस मंदिर के बारे में ये देखो कैसे जंप करेंगे। वाओ वो बाबा जी अपने पोता पोतियों के साथ देखो झरने के मज़े ले रहे हैं। अभी हमें और ऊपर जाना है, अभी रास्ता बहुत है और सारा पहाड़ी एरिया और कच्चा रास्ता है जिससे हमें ऊपर के मंदिर को जाने को मिलेगा। अब मंदिर के जाने के बाद ऊपर की बता रहे हैं लोकेशन बहुत प्यारी और बहुत खूबसूरत है। देखते हैं, मेहनत करके ऊपर जाना पड़ेगा। पहाड़ी एरिया है, पहाड़ी एरिया का रास्ता वैसे भी बड़ा कठिन होता है। सारा ग्रीन एरिया। तूने मुझे बोला था ना कि पापा पहाड़ दिखा लो, तो मैं तुझे पहाड़ दिखाने ले आया। अब यहाँ पे पानी भी है, झरना भी है और पहाड़ भी है, लेकिन चढ़ने में मेहनत बहुत है। आप गोदी में होते हो तो डबल थकाते हो। सारा कच्चा रास्ता है, सीढ़ियाँ भी नहीं हैं, अब पत्थरों पे पैर रख के जाना पड़ रहा है। ये तो मुझे वसुधरा की याद दिला रहा है रास्ता। वसुधरा पे भी सारा ऐसा पत्थरों का ही रास्ता था। पहाड़ी एरिया का रास्ता है ये, सिर्फ पत्थरों पे से चढ़ के जाना पड़ रहा है और एक एक कदम बड़ा संभल के रखना पड़ रहा है। ज़रा सी भी चूक हमारे को बहुत बड़ी चोट दे सकती है। देखो कैसी कैसी परेशानियों का सामना करके जाना पड़ रहा है। यहाँ पे सारे पत्थर पड़े हुए हैं, प्लेन रोड बिल्कुल भी नहीं है। और वहाँ देखा भगवान शिव की मूर्ति, यहाँ परसोन मंदिर पे। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे भगवान शिव की कितनी एक अच्छी और ऊंचाई पे प्रतिमा लगी हुई है। आपको यहाँ पे नारायण जी का वैकुंठ भी दिखाता हूँ। यहाँ पे वैकुंठ भी बना हुआ है जो जिसे नारायण जी का स्थान कहा जाता है। ये देखो यहाँ पे नारायण जी का वैकुंठ बना हुआ है। बस बारिशों की वजह से थोड़ी सी मिट्टी यहाँ चढ़ी हुई है। तो ये देखो भगवान विष्णु का वैकुंठ, ये शेषनाग, माता लक्ष्मी और उधर कमल पे ब्रह्मा जी। क्योंकि एक तो पहाड़ी एरिया है और ऊपर से गर्मी, क्योंकि बारिशें बंद हो गई हैं, अब सब जगह धूप निकल चुकी है
और धूप निकलने का मतलब है अभी गर्मी का टाइम है, और जब तक गर्मी चलेगी तब तक धूप अपना कहर कभी भी दिखा सकती है। यहाँ पे पहाड़ी एरिया में कुत्ते बड़ी मौज मस्ती कर रहे होंगे भाई साहब। जब मर्जी मन करे जब मर्जी पानी में कूद जाओ और फिर बाहर आ जाओ। यहाँ की पूरी डेस्टिनेशन में वही बात है कि पहाड़ों वाला व्यू आ रहा है, क्योंकि ये पहाड़ी जगह ही है, इसीलिए यहाँ पे वही फील आ रहा है। जैसे हम ऋषिकेश, देहरादून, मंसूरी वगैरह जाते हैं, वही वाला फील आ रहा है। लेकिन गर्मी बहुत लग रही है भाई, बहुत ज़्यादा। यहाँ का व्यू देखो कितना प्यारा है। ये देखो, ये हमारी बेटी की पहले ही शुरुआत में ही चप्पल टूट गई, तो अब इसे बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। उधर हमारे भाई बड़े नुन्नू को लेके चलने, ये तो वो गैया माता और उसका बछड़ा। तुम्हें तो बड़ा आनंद आ रहा होगा भाई, हरी हरी घास, ताजी ताजी पत्तियाँ। यहाँ पे भी 2-3 मंदिर हैं, वो भी देखेंगे हम। लेकिन रास्ता बड़ा, सिर्फ 4 सीढ़ियाँ हैं। उसके बाद देखो दोस्तों, सभी लोग पानी का कितना एंजॉय ले रहे हैं। यहाँ हमारे भाई विघ्नाथ महादेव अपनी बेटी की वाटर क्लिप ले रहे हैं। ये देखो, ये रहे हमारे दोनों शैतान। आओ देखो दोस्तों, यहाँ पे माता महाकाली की बड़ी अच्छी मूर्ति लगी हुई है। कितना अच्छा श्रृंगार, कितनी अच्छी मूर्ति, और आसपास की लोकेशन कितनी प्यारी है। वहाँ पे भी उधर शिव परिवार लगा हुआ है, मतलब चारों तरफ मंदिर ही है, और आसपास की लोकेशन बड़ी अच्छी। तो महाकाली के दर्शन कर लिए हैं, और अब हम नीचे की तरफ को उतरते हैं जहाँ बच्चे खेल कूद रहे हैं पानी में। आगे देखते हैं यहाँ, और बाकी हमारा सारा सामान गाड़ी में, और गाड़ी बहुत नीचे की लोकेशन पे। भाई सामान ले आते तो सही रहता। अब देखना कितनी हाइट पे आ गए हम। देखो इन शैतानों को पानी में क्या मौज मस्ती कर रहे हैं। ओह, इनके तो मज़े आ गए, हमारे तो कपड़े नीचे रह गए। परी भी थक गई, अपने पैरों को, परी और भाभी पैरों को ठंडे पानी में रिलैक्स। यहाँ पे अच्छे मंदिर बने हुए हैं और काफ़ी अच्छी लोकेशन है, ग्रीन, और पानी भी साफ़ है जिसमें बच्चे नहा रहे हैं। भाई वीडियो की एनर्जी का क्या हुआ? वीडियो की एनर्जी ख़त्म हो गई भाई की। अब कहाँ तक दिमाग दौड़ाओगे सरकार। तो दोस्तों, बच्चों के नहाने का एंजॉयमेंट हुआ ख़त्म। यहाँ सभी लोग वाटरफॉल के मज़े ले रहे हैं। लोकेशन अच्छी है, सभी एंजॉयमेंट कर रहे हैं। देखा, आज तो हमारे ट्रेनर भाई विघ्नाथ महादेव जी भी व्लॉगिंग कर रहे हैं, छोटी छोटी क्लिपें तैयार कर रहे हैं। मैं बड़ी वीडियो बनाता हूं तो ये छोटे थीम बनाते हैं, लेकिन हम बना साथ में कई सालों से रहे हैं। चलिए जी, यहाँ से अब चलते हैं आगे, देखते हैं आगे कहाँ अब क्या देखने को मिलेगा। पर बाकी मेहनत बहुत करनी पड़ रही है भाई, यहाँ पे बहुत पहाड़ी एरिया है। और ये देखो गुफाओं के बीच का रास्ता। ये 2 मुसाफिर बड़ी कठिनाइयाँ तय करते हुए बाहर आ हमारा पानी भी ख़त्म हो गया यार। अब हम पानी क्या पिएंगे, गाड़ी बहुत दूर खड़ी है हमारी। गर्मियों में झरने की एंजॉयमेंट की बात ही अलग है, चाहे वो झरना कहीं का भी हो और कोई सा भी हो। यहाँ तो भाई जंप मारने में बजरंग बली के शिष्य आए हुए हैं सारे, बहुत दूर तक भाई। यहाँ तो बजरंग बली वाले शिष्य आए हुए हैं सारे, कूद रहे हैं धमाधम धमाधम। वो बिल्कुल नीचे कूदा भाई, हाइट है पानी में। जब भी बंदा नीचे जाके बड़ी देर में ऊपर आया, और कम से कम तो है। हाँ ले हाथ लगा भाई, देखो पत्थर से सीढ़ियाँ, जो हम जितनी आसानी से उतरे थे ना,
अब उससे 3 गुना मेहनत करनी पड़ेगी यहाँ चढ़ने के लिए। अब और हालत ख़राब। थक गए भाई, हमारे बड़े भाई विक्रांत भाई थक गए। अब इनकी वीडियो बनाने की भी इच्छा ख़त्म हो गई। सबका धूप और गर्मी से हाल बुरा, और पहाड़ी एरिया में मेहनत करना हर किसी के बस की बात नहीं है। ये देखो दोस्तों, चारों तरफ हरियाली और पहाड़, मौसम भी कितना खूबसूरत हो रहा है। वाह, चलो जी, हम घूम लिए हैं फरीदाबाद का। परसों आ गए हम गाड़ी के पास। देखो गर्मी की वजह से क्या हालात हुई है, हमारी सबके हाल बिगड़ गए। कितने स्मार्ट और सुंदर बन के आए थे हम लोग, गर्मी की वजह से क्या हाल हो गया हमारा। बोतल का मिनरल खाली वाली गर्मी आपकी बहू के पास। अब गर्मी में क्या करें, गर्मी में हर किसी का हाल ख़राब है, हमारा भी हो। देखो दोस्तों, ये यहाँ अतनी कूट परसोन मंदिर का रास्ता बड़ा कच्चा है, यहाँ पे सिर्फ गड्ढे और पत्थर हैं। मज़ा आ रहा है भाई टीम वालों। खाया पिया कुछ बचा है पेट के अंदर या नहीं? तो दोस्तों, बड़ी मेहनत और मुशक्कत के बाद हम पक्के रास्ते पे आए हैं। ये जगह का नाम है बाड़खल। तो दोस्तों, हमने विक्रांत भाई को और उनकी फैमिली को छोड़ दिया है। अब हम भी घर पहुंचने वाले हैं। तो ब्लॉग का करते हैं यहीं से एंड, और जो भी कुछ जैसा भी हमसे रिकॉर्ड हो सका वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप देखना और बताना आपको कैसा लगा, और डेस्टिनेशन, लोकेशन, मंदिर, जो भी इसके अंदर है आपको कैसे लगे वो बताना कमेंट सेक्शन में। और फिर एक बार कहूँगा कि सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, और अपने भाई की आईडी को और उस चैनल को अपना खूब प्यार देना। जय भोलेनाथ, जय शंभू।